हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो आज मैं आपको थाली नहीं दिखा रही हूँ, आज मैं एक प्रॉपर रेसिपी दिखा रही हूँ। बहुत ही सिंपल रेसिपी है जिसको मैं ये बोलती हूँ कोई भी बच्चे भी बना सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो इसके अंदर हमने तड़का तैयार किया था, उसमें राई डाली थी, करी लीव्स डाला था और रेड होल चिली डाली थी। उसके बाद में वेजीज ऐड करी थी, फर्स्ट अनियन, टोमेटो एंड कैप्सिकम, थोड़ा सॉल्ट डाल के उसको भून लिया था। फिर उसके अंदर हमने बेसिक मसाले डाल दिए थे, उसके अंदर गरम मसाला डाला था, मैंने थोड़ा सांभर मसाला डाला था, सॉल्ट देख के डालते हैं, कम डाला था, थोड़ी लाल मिर्च डाली थी और उसके बाद मूंगफली डाल दी थी। उसके बाद में हमारी जो इडली हमने बनाई थी, इडली मिक्स कर दी थी। अच्छे 2-3 मिनट उसको मिक्स किया खूब अच्छे तरीके से, थोड़ी हाई फ्लेम पे मिक्स करना। उसके बाद में हमने इसको टोमेटो चटनी के साथ में एंड पीनट चटनी के साथ में गर्मा गर्म सर्व किया था। एंड बिलीव मी, लाइक इट्स वेरी वेरी टेस्टी एंड फुलफिलिंग। आप कभी भी बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खाना चाहो तो ब्रेकफास्ट में, या फिर इवनिंग स्नैक के लिए, कभी भी you can make it and have it. It's really good, healthy or tasty. Thank you.